तो आम सहित आज हरिहर दास सर अच्छा जी कि बहुत जन बड़ा स्टार जन अच्छा तो आज नेक एडजस्टमेंट करा पचारे मैंने सेसन केमती कौन लगे सर ए सर नेक एडजस्टमेंट कर सर बॉडी पूरा रिलैक्स पूरा जाम बॉडी रिलैक्स सर ढीला सर मूवमेंट कर देखिए रिलैक्स लगे नेक डेफिनेटली सर जो आप सेसन करेंगे केमती माने आगुर केमती टाइट कि कौन जोड़ा थिला जोड़ा नहीं के आस्थिले ओ एबे केमती रिलैक्स लागुच ना नहीं सर बहुत स्टिफ तो थिला बहुत पेन होतला बट एबे बहुत रिलैक्स लागुच डेफिनेटली सर जो आपन फैन की जे देखु जन कौन हम क्लिनिक विषय सर रिकमेंड करेंगे डेफिनेटली हम सबुड़ लाइफस्टाइल जमी आम एबे बंचुचु आई थिंक वी नीड दिस एंड जदि एमती किसी प्रॉब्लम्स हो तो आई एम श्योर कि ये तुम विजिट करिया दरकार सो दैट कि माने प्रॉपर ट्रीटमेंट हेले आगू आम बॉडी फंक्शन प्रॉपर्ली कर सो आई हाईली रिकमेंड दिस।